Inputs viewers coming in, Chhindwara administration, we are getting to know, has now formed a special team to monitor treatment of children, including 3 doctors and 3 executive magistrates. Listen in. नागपुर में जो छिंदवाड़ा के बच्चे भर्ती हुए, इनके इलाज की सघन निगरानी के लिए प्रशासन के द्वारा 3 डॉक्टर्स और 3 एग्जीक्यूटिव मजिस्ट्रेट की टीम गठित की गई है। ये टीम कहीं रहेगी नागपुर में, और जो नागपुर के गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज ब्रांच कॉलेज में जो 3 प्राइवेट कॉलेज मेडिकल हॉस्पिटल है प्राइवेट, तो उसमें सतत रूप से निगरानी रखेगी, बच्चों के अभिभावक से संपर्क में रहेगी और जो भी उनकी आवश्यकता है सर क्या ये 3 डॉक्टर्स हैं हमारे सरकारी डॉक्टर्स हैं छिंदवाड़ा के और 3 एग्जीक्यूटिव मजिस्ट्रेट हैं नागपुर में जो